नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बना रहे हैं प्रिंसेस कट बोट नेक डिज़ाइनर ब्लाउज फ्रंट पार्ट। हम आपको आज इस वीडियो में इसकी स्टिचिंग बता रहे हैं। आगे के पार्ट सारे कटिंग कर लिए हैं। ये हमारी जो डिज़ाइनर पट्टी हम बनाएंगे वो मैं आपको बताऊंगी। देखो, सबसे पहले इसको मैंने पेपर पे कटिंग कर लिया है और पेपर जो हमारा वो डबल फोल्डेड है और इतना सिम के लिए हमने एक्स्ट्रा लिया है। तो ये हमारा जो आगे का बोट नेक होगा, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। बोट नेक में यहाँ पे हम डिजाइन्स लगाएंगे। तो ठीक है, ये हमने यहाँ पे पट्टी कटिंग कर लिया और इसका सिम का एक्स्ट्रा लिया है। अब ये जो दोनों सिम होंगे तो इसके लिए नेक लाइन पे भी ये सिम का एक्स्ट्रा ले लिया है इसको जॉइंट करने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो दोनों एक्स्ट्रा लिया क्वार्टर इंच, तो ये दोनों पार्ट्स सिम करने के लिए ले ले। बाकी पार्ट्स बिल्कुल बराबर है। आगे से हमारा फोल्डेड है, तो ये इस तरह से आपको जो फर्मा कटिंग होती है वो यहाँ पे कटिंग करना है। बाकी पार्ट्स को एक्स्ट्रा देखिए, इस तरफ से कुछ एक्स्ट्रा नहीं लेना है, ना इस तरफ से एक्स्ट्रा लेना है, नहीं ये शोल्डर, ये जो साइड है वो है शोल्डर साइड यानी आर्मोल साइड है, और इसमें ये वाली साइड जो होती है आर्मोल साइड होती है। तो इसमें आर्मोल साइड में हमें एक्स्ट्रा नहीं लेना है, न मार्जिन साइड में लेना है, सिर्फ यहाँ पे लेते हैं हम जो दोनों को सिम करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कटिंग हो गई है हमारे पार्ट्स। अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं आगे की। सबसे पहले मैंने 2 इंच की एक पट्टी लिया और उसकी एक स्टिचिंग कर ली है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर, और इसको हम इस पे लगा देंगे। इसके बाद में हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे धीरे धीरे, इस तरह से ये यहाँ पे ऐसे फोल्ड हो जाएगी हमारी पट्टी। हमने इसको फोल्ड कर लिया है। ठीक है, अब हमें इसको इस तरह से कर लेना है और इसके हम इस तरह से कट कर लेंगे। इस बिल्कुल इसके बराबर नाप में हम इसके कट कर लेते हैं। इस तरह से हम कट कर लेंगे और इनको हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे कागज़ के ऊपर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 7 ये पट्टियाँ तैयार की हैं और 7 पट्टियों में एक हम मिडिल सेंटर पे लगाएंगे। इसके बाद ऊपर से हम मेजरिंग कर लेते हैं कि हमारा कितना है। तो मैं आपको मेजर करना भी बता रही हूँ। यहाँ पे ये टोटल है 6 इंच से हम ऊपर से 1 इंच पे एक पॉइंट लगाएंगे और उसके बाद हम लगाएंगे 1.5 इंच पे पहला पॉइंट, फिर हम लगाएंगे 1.5 इंच पे दूसरा पॉइंट और फिर मिडिल सेंटर हो जाएगा 1.5 इंच पे। तो 1 पट्टी, 2 पट्टी, 3 पट्टी और 4 पट्टी, ये 3 हो गई डबल, 6 पट्टी और एक बीच की 7 पट्टी होगी टोटल। इसी तरह से हम नीचे से मेजर करेंगे। नीचे से हमारी इसकी लेंथ ज़्यादा यानी गोलाई ज़्यादा है, तो इसको देख लेते हैं कितनी है। ये 9.5 है, तो इसको हम 2.25 में डिवाइड कर देते हैं। 2.25 से थोड़ा सा ज़्यादा लेते हैं। एक पॉइंट हम यहाँ पे पहला पॉइंट लगा देते हैं इस तरह से, फिर हम 2.25 से एक पॉइंट ज़्यादा लेंगे, ये हम दूसरा पॉइंट लगा देते हैं, और फिर हम 2.25 से एक पॉइंट ज़्यादा लेंगे, तीसरा पॉइंट यहाँ पे मैंने लगा दिया है और मेजर किया, फिर चौथा पॉइंट भी उतनी ही दूरी से है। तो ये हमने यहाँ पे मेजर करके यहाँ पे हमने चौक से पॉइंट लगा दिया है, यहाँ पे हमने कट लगा दिया है। अब हम इसको इस तरह से खोल लेते हैं और इनको यहाँ पे ऐसे स्टिच कर लेंगे फर्स्ट, और इस तरह से ये होगी सेकेंड, और इस तरह से होंगी ये थर्ड, और इस तरह से होगी ये फोर्थ। मिडिल सेंटर के 3 इस तरफ और 3 इस तरफ, इनको हम इस तरह से स्टिच कर लेते हैं। तो ये हमारा मिडिल सेंटर है, इस पर हम पट्टी इस तरह से रखेंगे और इस तरह से हम इसकी स्टिचिंग ले लेंगे। इसके बाद हम दूसरी यहाँ पे रखेंगे और फिर स्टिचिंग ले लेंगे। और इसी तरह से हम दूसरी साइड की जो पट्टियां हैं वो स्टिचिंग ले लेंगे।
तो आप देख सकते हैं 1 स्टिचिंग हो गई है। इसी तरह से नीचे जो हमने पॉइंट लगाए हुए हैं वहाँ पे भी हम इसकी स्टिचिंग ले लेंगे। ध्यान रखेंगे हम कि पॉइंट के ऊपर ही हमारी जो है सिलाई आनी चाहिए, ताकि जो स्पेस है वो बराबर में बना रहे। जो हमारा पॉइंट है उसी पे हमें इसको स्टिचिंग लेना है। इस तरह से आप बहुत सरलता से नेक लाइन की डिजाइन्स को स्टिचिंग ले सकते हैं। ये हमारे आगे के बोट नेक के पार्ट्स हैं, ठीक है। ये हमारे आगे का मिडिल सेंटर है और ये इसी तरह से ये हमारे लाइनिंग का मिडिल सेंटर है। अब ऑन साइड के पार्ट्स को हम, ये जो हमारा ये मिडिल सेंटर है, मिडिल सेंटर पॉइंट ये वाला है, तो इस मिडिल सेंटर के पॉइंट पे हम इस तरह से रख देंगे बिल्कुल बीच में, ठीक है। और हम एक साइड में स्टिचिंग ले लेंगे। इस तरह से आपको डिजाइन्स को नीचे रखना है और बहुत सरलता से आप यहाँ पे स्टिचिंग ले पाएंगे। सिलाई को बड़ा कर लीजिए और इस तरह से आप इसकी स्टिचिंग ले सकते हैं। जब आप बोट नेक में इस तरह की डिजाइन्स लगाएं तो इस तरह से स्टिचिंग आसानी से ले भी पाएंगे। तो अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अपनी डिजाइन्स स्टिच कर ली है 1 साइड में। इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी आपको इसी स्टिचिंग को लगा करके दिखा रहे हैं फुल प्रोसेस के अंदर। तो यहाँ तक लेंगे पहले स्टिचिंग, उसके बाद में हम इसको हल्का हल्का इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। देखिए एक भी यहाँ पे किसी प्रकार की चुन्नट नहीं आनी चाहिए। थोड़ा सा आप इसको धीरे से करिएगा क्योंकि यहाँ पे नेक लाइन की गोलाई होती है, इसलिए हमें आराम से करना है। इस तरह से मैंने दोनों साइड को यहाँ पे स्टिच कर दिया है, ठीक है ना। अब हम नीचे लाइनिंग का पार्ट इसके अंदर जॉइंट करेंगे। 1 साइड जॉइंट हो गई है। अब लाइनिंग का पार्ट जॉइंट करने के लिए ये देखिए ये जो मिडिल सेंटर है ना, अब पेपर के बीच में ले लेंगे हम पेपर की डिजाइन्स को और ये जो कट है ना यहाँ पे इस कट को मिला लेंगे, ठीक है। और अब आपको जॉइंट करते हुए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। उस पार्ट्स को नीचे रखेंगे, इसको ऊपर रख लेंगे और जो सिलाई नीचे आई हुई है देखिए ये वाली, इसके ऊपर हम इसकी स्टिचिंग ले लेंगे। बस थोड़ा सा आपको नीचे से फोल्ड नहीं करना है, ये ध्यान रखते हुए, और आपको सिलाई करनी है। यहाँ पे खींचना नहीं है पार्ट्स को, नहीं तो बढ़ सकता है। बिल्कुल इसके ऊपर रख करके और ऐसे बराबर में स्टिचिंग लेनी है। किसी भी पार्ट्स को हम यहाँ पे नहीं खींचेंगे और जितना स्टिचिंग के लिए एक्स्ट्रा लिया हुआ उतनी ही हम यहाँ पे स्टिचिंग भी लेंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं 1 साइड पे हमारी ये स्टिचिंग लगभग हो चुकी है। हो गई है 1 साइड में। नेक्स्ट साइड में भी हम इसी तरह से मिडिल सेंटर से इसकी स्टिचिंग ले लेंगे और एक साइड में हमने ऑन साइड का पार्ट्स जॉइंट कर दिया है डिजाइन्स के और एक साइड में हमने यहाँ पे लाइनिंग का पार्ट्स जॉइंट कर दिया है। इस तरह से इनकी जॉइनिंग होती है। जॉइंट हो गए हैं। अब हम ओपन करके इसको देख लेते हैं कि कितना अच्छे से यहाँ पे स्टिच हुआ है। ये वाला पार्ट्स ऐसे कर देंगे नीचे की ओर और ये वाला पार्ट्स ऊपर की ओर। तो देख सकते हैं आप नेक में अच्छी तरह से जॉइंट हो गया है। अभी आप नेक लाइन बनाओ तब तक आपको इसको इसी तरह से रखना है जब तक कि हम नेक लाइन ना बना लें, ठीक है ना। अब हमें यहाँ पे कच्ची स्टिचिंग ले लेनी है इस तरफ भी और ये जो प्रिंसेस कट साइड है इस तरफ भी, मतलब आर्मोल साइड और नीचे की साइड में। तो ये हमारी आर्मोल साइड है। इस तरह से मैं इसकी कच्ची पेकिंग सिलाई कर लेती हूँ ताकि जो दोनों पार्ट्स हैं हमारे लाइनिंग वाला और ये अच्छे से
एक दूसरे में अटैच हो जाए। उसके बाद हम आपको प्रिंसेस कट पार्ट्स को इस पे जॉइंट करना बताएंगे। प्रिंसेस कट पार्ट्स को कैसे जॉइंट किया जाता है, बहुत आसानी से अंडर पेकिंग सिलाई के साथ। जैसे हमने नेकलाइन अंडर पेकिंग स्टिचिंग की है वैसे ही हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो अब ये देखिए ये हो गया स्टिच। अब हम एक पार्ट प्रिंसेस कट का लेंगे, ये वाला, और एक लाइनिंग वाला लेंगे। पार्ट्स का ऑन साइड ऑफ साइड ध्यान कर लें। ऑन साइड पे हम ऑन साइड का पार्ट्स ऐसे रखेंगे। ये देखिए ये हमारा प्रिंसेस कट पार्ट्स है और ये आर्मोल साइड है। यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे बिल्कुल बराबर में, ठीक है। इस तरह से आप इसको ऐसे बराबर में रख लीजिए। अब हम इस पार्ट्स को उल्टा कर लेते हैं, यानी नीचे रख लेते हैं। प्रिंसेस कट पार्ट्स को हम नीचे रख के स्टिचिंग लेंगे। तो यहाँ पे मैंने नीचे रख दिया है और अब हम इसको इस तरह से जॉइंट करेंगे। वैसे मैंने बहुत सारे वीडियोस डाले हुए हैं प्रिंसेस कट की सिलाई के, फिर भी मैं इस डिजाइन्स में आपको बता देती हूँ कि आप इसको पेकिंग की सिलाई कैसे करेंगे। इस तरह से आपको इसको जॉइंट करना है। प्रिंसेस कट पार्ट्स नीचे रखे और इस गोल राउंडर जो सिलाई होती है उसको इस तरह से अच्छे से स्टिच ले लें। जितनी सिम के लिए एक्स्ट्रा लिया है उतनी आप यहाँ पे स्टिचिंग ले लेंगे तो आपके पार्ट्स बिल्कुल बराबर हो जाएंगे। जो मैंने सिम का लिया था ना वो यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगी तो पार्ट्स हमारे बराबर हो गए। ये देखिए थोड़ा सा छोटा बड़ा है तो मामूली सा कोई सा भी पार्ट छोटा बड़ा हो सकता है। तो इसकी आप ये लगभग क्वार्टर इंच से थोड़ा सा कम है, हल्का सा इसका पार्ट्स ये बड़ा हो गया है हल्का सा, आप देख सकते हैं। अब हम नीचे लाइनिंग का पार्ट्स जॉइंट करेंगे। तो लाइनिंग का पार्ट्स लाइनिंग की तरफ यहाँ पे देखेंगे। तो लाइनिंग के पार्ट्स को भी हमें ऐसे ही लगाना है और लाइनिंग के पार्ट्स को भी हम नीचे रखेंगे। देखिए इस तरह से लाइनिंग के पार्ट्स को नीचे लगा देंगे। अब जो जहाँ पे स्टिचिंग आई हुई है वो पार्ट्स हमारा ऊपर आ गया है और अब हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं अपनी सिलाई के ऊपर ऊपर। सबसे सरल ये जो तरीका है स्टिचिंग करने का, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको बता रही हूँ। बस मैं आपको यहाँ पे जॉइंट करना दोनों पार्ट्स यहाँ तक ही दिखाऊंगी। नेकलाइन बनाना बोट नेक को और उसको यहाँ पे स्टिचिंग करना। तो आप देख सकते हैं ये लगभग हमारे यहाँ पे स्टिच हो गए हैं दोनों पार्ट्स। और इसी तरह से हम जो हमारा एक पार्ट्स और है प्रिंसेस कट का उसको जॉइंट कर लेंगे। तो आपने देखा हमने अपने पार्ट्स को बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे स्टिच कर लिया है वन साइड के पार्ट्स को। तो इस तरह से हमारा पार्ट्स यहाँ पे आना चाहिए और फिर ये यहाँ पे कटोरी टाइप में इस तरह से उभर करके आ जाएगा। ये देखिए ठीक है ना। अब जो नीचे से हमारे पार्ट्स बड़े छोटे हैं थोड़े बहुत, उनको हम फिनिश करके इस तरह से बराबर कर लेंगे। इस तरह से बिल्कुल बराबर हो गए हैं ना। इसी तरह से ये जो पार्ट्स थोड़ा सा बड़ा है इसको भी यहाँ से कट करके बराबर कर लेंगे। तो हमारे पार्ट्स नीचे से बिल्कुल बराबर हो गए हैं। अब हम नेकलाइन तैयार कर लेते हैं। नेकलाइन के लिए देखिए ये उरेब साइड होती है और यहाँ से हम लगभग देखिए हमें इतनी चौड़ी पट्टी डबल फोल्ड में चाहिएगी ये, ठीक है ना। इतनी चौड़ी पट्टियाँ नहीं, लगभग ये 1 इंच है तो ये होगी 2 इंच की। हम यहाँ पे पट्टी कटिंग कर लेते हैं। तो ये मैंने इसको बराबर में ड्रॉ कर लिया है और मैं इसको ऐसे कटिंग कर लूँगी। ड्रॉ करने से आपको कटिंग करने में आसानी हो जाएगी और आपकी पट्टी चौड़ी या संकड़ी नहीं कटिंग होगी। तो मैंने इसको बराबर में 2 इंच की ड्रॉ करके कटिंग कर लिया। अब मैं इसकी यहाँ पे एक सिलाई ले लेती हूँ नेक लाइन में। कैसे लेंगे देखिए, इसको आगे से बराबर कट कीजिए, ऐसे डबल कीजिए और फिर यहाँ से जो हमारी ये पट्टी है ना कागज वाली, ऊपर से इसको इस तरह से स्टिचिंग लेंगे। इस तरह से आप उल्टी रॉन्ग साइड से भी इसकी स्टिचिंग ले सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे रॉन्ग साइड से स्टिचिंग लेकर के बता रही हूँ। तो इसको हमें इस तरह से स्टिचिंग लेना है। तरह से रॉन्ग साइड से हम पाइपिंग स्टिच करेंगे। बहुत सरल सीधी सीधी आपको स्टिचिंग लेनी है और ये हमारी उरेब पट्टी है तो बहुत आसानी से फोल्ड हो जाती है।
तो यहाँ पे हमने एक स्टिचिंग ले ली है और इसी तरह से एक्स्ट्रा पार्ट्स कटिंग करके आप उसको ऑन साइड में फोल्ड कर लीजिए। तो पाइपिंग के ऊपर हम इसकी स्टिचिंग ले लेते हैं और ये पाइपिंग स्टिचिंग लेने के बाद हम इसको बैक साइड के पार्ट से जॉइंट कर लेंगे। हमारा बैक साइड का डिज़ाइनर पार्ट्स तैयार है और उसके साथ जॉइंट कर लेंगे। और उसके बाद जो ओपन हमारे जो शोल्डर ओपन रहते हैं, क्योंकि इसके अंदर आप देख रहे हो डिजाइन्स है, डिजाइन से तो बीच की साइड ओपन रहेगी, तो उसको आपको हाथ से तुरपाई करके फोल्ड कर लेना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे का नेक पाइपिंग यहाँ पे स्टिच हो गई है और नेक हमारा तैयार हो गया है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इस वीडियो की फुल प्रोसेस देखना चाहते हो तो आपको नीचे लिंक मिलेगी कटिंग स्टिचिंग की, बैक साइड डिजाइंस की, तो वो भी आप देख सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अब आप शोल्डर्स की ये जो पेपर हमने यूज किया था इसको आप निकाल दीजिए डिजाइंस में और शोल्डर्स की स्टिचिंग देखिए। यहाँ पे मैंने हाथ से तुरपाई की है इस तरह से इसको फोल्ड करके, क्योंकि यहाँ पे ओपन रहता है तो इसको जो स्टिचिंग होती है उसको फोल्ड करके इस तरह से आप तुरपाई कर लें तो आपकी फिनिशिंग भी बन जाएगी और शोल्डर भी अच्छे से जॉइंट हो जाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।